In the last session, already we discussed about the what are the characters of a microorganism and different kinds of a microorganism. So before starting our syllabus, can we recall something from a textbook? The first question, can you recall which different microbes are useful to us? So which different which different microbes are useful to us? Useful to us. Now see, bacteria, fungi, and some microscopic algae are the different microbes that are useful to us. Bacteria, fungi, and some microscopic algae, are the different microbes, are useful to us, So can you recall, I have a question pucha hai, which different microbes are useful to us? Bacteria, fungi, and some microscopic fungus are very useful to us. हमारे सराउंडिंग एटमोसफेयर में जितने बैक्टीरिया रहते हैं, फंगस रहते हैं, वो हमारे लिए क्या होते हैं, क्या है, यूजफुल. नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, विच डिफरेंट प्रोडक्ट्स कैन बी प्रोड्यूस विद द हेल्प ऑफ माइक्रोब्स. सो क्वेश्चन कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स है वो माइक्रोब्स के माध्यम से उसको क्या बोलते हो प्रोड्यूस किया जाता है. डिफरेंट प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस विद द हेल्प ऑफ माइक्रोब्स आर एज फॉलोज. फर्स्ट वन इज डेयरी प्रोडक्ट्स सच एज योगर्ट, चीज एंड द बटर मिल्क. So with the help of microbes, the different kinds of the products are produced. One is the cheese. Okay, this will be a question. Uska yes ho hai. First one is a yogurt, such as yogurt, cheese, buttermilk. Yogurt, cheese, and the buttermilk are produced with the help of microbes. Food products like bread, idli, dosa, Next one. The different kinds of the products are produced with the help of microbes. Next one is beverages. Like beer, wine, whiskey. So next one. Antibiotics, such as penicillin, clomicetin, So these are the different products can be produced with the help of microbes. First one is a yogurt, cheese and the buttermilk. So अपना जो yogurt है, cheese है, buttermilk है, तो microbes के माध्यम से उसको क्या बोलते हो produce कर सकते हैं. Next one है food products like bread, idli, dosa is also produced with the help of microbes. Next one beverages like beer, wine, whiskey,
and antibiotics such as penicillin, clindamycin, etc. So these are the different kinds of the products are produced with the help of microbes. Now let's start our syllabus. So first one is applied microbiology. So what is meant by applied microbiology and what are the features of applied microbiology? Now see, the first one concept for our chapter is applied microbiology. तो आज हम क्या है अपने सिलेबस की तरफ जाते हैं। अपना फर्स्ट कंसेप्ट है अपना क्या है वो अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी। अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी नाउ सी, सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अप्लाइड वर्ड। अप्लाइड वर्ड का मीनिंग क्या होता है? द मीनिंग ऑफ अप्लाइड वर्ड इज एप्लीकेशन। एप्लीकेशन अप्लाइड वर्ड का मीनिंग क्या बोला तो एप्लीकेशन ऑफ microbiology, the branch of biology in which study of enzymes related to the prokaryotes and the eukaryotes, microbes, proteins, applied genetics, molecular biology, etc. is performed is called as the microbiology. So microbiology, the branch of biology that deals with the study of enzymes. What is the meaning of enzymes? Enzymes can. What is the meaning of enzymes? Enzymes is the biological catalyst. ये क्या मतलब है? Biological क्या है? Catalyst. Biological catalyst speed up the chemical reaction in our body. ये क्या होता है कि बायोलॉजिकल कैटलिस्ट है हमारी बॉडी में जो केमिकल रिएक्शन होती है उनको स्पीड बढ़ाने के लिए क्या होता है एंजाइम्स को क्या यूज किया जाता है। सो इन अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी द डिटेल स्टडी अबाउट द एंजाइम्स रिलेटेड टू द प्रोकैरियोटिक कैरियोट्स एंड द यूकैरियोट्स प्रोकैरियोट्स प्रोकैरियोट्स एंड नेक्स्ट वन इज prokaryotes and the eukaryotes are the organisms. ये दोनों क्या बोलते हैं organisms है। So prokaryotic organism whose now see whose cell does not contain nucleus with membrane. ध्यान में रखो। So prokaryotic जितनी भी organism है उनके cell में क्या बोलते हो क्या है nucleus नहीं रहता है। And eukaryotes are the organism whose cell contain nucleus. So, prokaryotic जो ऑर्गेनिज्म है उन ऑर्गेनिज्म जो सेल्स रहते हैं उस सेल में क्या नहीं रहता है बोलो तो न्यूक्लियस नहीं रहता है। यूकैरियोटिक में क्या रहता है बोलो तो न्यूक्लियस रहता है। सो इन अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी द डिटेल स्टडी अबाउट द एंजाइम्स रिलेटेड टू द प्रोकैरियोटिक एंड द यूकैरियोटिक माइक्रोब्स प्रोटीन्स अप्लाइड जीन्स एंड द मॉलिक्यूलर बायोलॉजी इज कॉल्ड एज द अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी। Now see, so applied microbiology is very important for society and various products like food and medicines are produced on a large scale with the help of microorganism. So with the help of microorganism in applied microbiology, large scale of products are produced like food and the medicines. तो इस microbiology में microorganisms के माध्यम से various kinds के foods और मेडिसिन को क्या बोले तो प्रोड्यूस किया जाता है। सो अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी डील्स विद द स्टडी ऑफ एंजाइम्स रिलेटेड टू द प्रोकैरियोट्स एंड द यूकैरियोट्स माइक्रोब्स प्रोटीन्स अप्लाइड जीन्स एंड द मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। सो विद द हेल्प ऑफ अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी ऑन लार्ज स्केल फूड एंड द medicines are produced. तो इस branch में microorganisms का use कर कर क्या होता है
लार्ज अमाउंट में क्या बोलते फूड और क्या बोलते हैं मेडिसिन क्या है प्रोड्यूस किए थे। नेक्स्ट इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी, नेक्स्ट वन इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी, अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी। नेक्स्ट वन नाउ सी सो व्हाट आर द फीचर्स ऑफ इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी एंड व्हाट इज मीन बाय इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी। नंबर सेकंड इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी, इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी। सो इन दिस ब्रांच डिड स्टडी अबाउट द माइक्रोब्स फॉर द कमर्शियल यूज। ये क्या बोलते हो दिस साइंस इज रिलेटेड टू द कमर्शियल यूज। ये क्या बोलते हैं किसकी से रिलेटेड टू द कमर्शियल यूज, कमर्शियल यूज के लिए इस माइक्रोबायोलॉजी का बोलते स्टडी की जाती है। इन विच वेरियस इकोनॉमिक सोशल एंड एनवायरमेंट रिलेटेड प्रोसेस एंड प्रोडक्ट्स आर इंक्लूडेड, वेरियस माइक्रोबियल प्रोसेस यूजफुल फॉर दिस पर्पस आर कैरिड आउट। सो with the help of industrial microbiology the large amount of products are produced for the commercial use। to this microbiology mein alag alag prakar ke different different kinds ke products ko ready kiya jata hai for a commercial use। commercial use usko kya hai use kya। so what are the features of industrial microbiology, features of industrial microbiology, industrial microbiology। Let's see now various productions with the help of fermentation process, for example bread, cheese, wine, raw materials for the chemicals, enzyme, nutrients, medicine, etc. There are different kinds of productions are produced with the help of the fermentation process, for example bread, an example lete hain bread, चीज, वाइन, वाइन, रॉ मटेरियल्स फॉर केमिकल्स, रॉ मटेरियल्स फॉर केमिकल्स, फॉर केमिकल्स, एंजाइम्स, न्यूट्रिएंट्स, nutrients, medicines, medicines, etc. Now see, what are the features of our industrial microbiology? The different kinds of our products are produced with the help of the fermentation process in the industrial microbiology. Take example, bread, cheese, wine, raw materials for the chemicals, enzyme, nutrients and the medicine etc. So fermentation process ke madhyam se industrial microbiology mein different kinds ke kya ho to products kya hai ready kiye jate hain, uska example hame lena hai, hum le sakte hain bread hai, cheese hai, wine hai, raw material hai, aur for chemicals ke liye jo apna raw material rehta hai enzymes hai, nutrients hai, the medicines। next feature hai mere ko नेक्स्ट फीचर यूज ऑफ माइक्रोब्स फॉर गार्बेज मैनेजमेंट, गार्बेज मैनेजमेंट, गार्बेज मैनेजमेंट एंड पोल्यूशन कंट्रोल, एंड पोल्यूशन कंट्रोल। So with the help of microbes, the different kinds of garbage are degraded with the help of different kinds of the reactions, and next one pollution also controlled with the help of microbes in the industrial microbiology।
इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी जितने भी हमारा जो गार्बेज रहता है उसको डिग्रेशन किया जाता है और पोल्यूशन को क्या बोलते हो कंट्रोल भी किया जाता है किसके माध्यम से बोलते हो विद द हेल्प ऑफ द माइक्रोब्स। तो दीज आर द फीचर्स ऑफ अ इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी। अब तक जो हमने पढ़ा था टाइप्स ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, देयर आर टू टाइप्स ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, वन इज अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी एंड नेक्स्ट वन इज इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी। सो अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी मीन्स एप्लीकेशंस ऑफ माइक्रोबायोलॉजी। सो व्हाट आर द यूजेस ऑफ माइक्रोबायोलॉजी? सो इन अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी डिटेल स्टडी ऑफ एंजाइम्स ऑफ प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स, प्रोटीन्स विद द हेल्प ऑफ प्रोटीन्स विद द हेल्प ऑफ मल्टीसेलुलर सेल्स वी कैन प्रोड्यूस द डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्रोडक्ट्स। एंड नेक्स्ट वन इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी का कमर्शियल यूज, इसमें क्या बोलते कमर्शियल क्या है यूज किया जाता है। सो व्हाट आर द फीचर्स ऑफ इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी? द वेरियस काइंड ऑफ द प्रोडक्ट्स आर प्रोड्यूस विद द हेल्प ऑफ फर्मेंटेशन प्रोसेस लाइक बियर बाय रॉ मटेरियल्स। सो नेक्स्ट यू नो प्रोडक्ट्स, अब हमें नेक्स्ट ये करना है विच डिफरेंट प्रोडक्ट्स कैन बी प्रोड्यूस विद द हेल्प ऑफ माइक्रोब्स। माइक्रोब्स के माध्यम से अलग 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 कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स क्या होते हैं प्रोड्यूस किए जाते हैं, हमने कैन यू रिकॉल इस क्वेश्चन को पढ़ा है। कौन से नेक्स्ट कंसेप्ट इज अ प्रोडक्ट्स मास्टरली अबाउट द प्रोडक्शन ऑफ डिफरेंट प्रोडक्ट्स। अब हमें क्या पढ़ लेना है जो अलग अलग प्रोडक्ट्स है उनको किस तरह से प्रोड्यूस किया जाता है रेडी किया जाता है। तो प्रोडक्शन ऑफ प्रोडक्ट्स नॉसी प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड द क्रीम नॉसी बेसिक प्रोसेस ऑफ और जो लास्ट कंसेप्ट है अपने चैप्टर का वो है प्रोडक्ट्स, उसमें हमें पढ़ लेना है द बेसिक प्रोसेस फॉर प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड द क्रीम। योगर्ट चीज और क्रीम जो है उसको किस तरह से प्रोड्यूस किया जाता है इसके बारे में हमें जानना है। नाउ सी बेसिक प्रोसेस फॉर बेसिक प्रोसेस फॉर प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड क्रीम सो विच बेसिक प्रोसेस आर रिक्वायर्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड द क्रीम। द बेसिक प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड द क्रीम इज द सेम जनरली फॉर द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क प्रोडक्ट्स। फॉर द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क प्रोडक्ट्स सेम प्रोसेस आर यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड द क्रीम। योगर्ट चीज और क्रीम बनाने के लिए जो बेसिक प्रोसेस यूज की जाती है जो मिल्क के लिए यूज की जाती है। फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द मिल्क प्रोडक्ट्स बैक्टीरिया इन मिल्क लैक्टोबैसिल आर यूज। सो लैक्टोबैसिल बैक्टीरिया आर यूज टू प्रोड्यूस द प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड द क्रीम। जो हम योगर्ट और चीज ये करेंगे किसके माध्यम से करेंगे तो विद द हेल्प ऑफ द लैक्टोबैसिल बैक्टीरिया। क्या है उसका नाम? लैक्टोबैसिल। सो विद द हेल्प ऑफ लैक्टोबैसिल बैक्टीरिया प्रोड्यूस द योगर्ट चीज एंड द क्रीम। फॉर प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड क्रीम मिल्क इज पेस्टराइज एट द बिगिनिंग टू डिस्ट्रॉय द अनवांटेड माइक्रोब्स। फॉर द प्रोडक्शन ऑफ योगर्ट चीज एंड क्रीम मिल्क इज पेस्टराइज एट द बिगिनिंग टू डिस्ट्रॉय द अनवांटेड माइक्रोब्स। फॉर द डिस्ट्रॉय ऑफ अनवांटेड माइक्रोब्स फर्स्ट वी पेस्टराइज द मिल्क। मिल्क को हमें क्या करना है उसको पेस्टराइज करना है फॉर द
destroy the thermophore microbe that is present in the milk. Pasteurized milk is then fermented with the help of lactic acid. So after the pasteurization, so milk is fermented with the help of lactobacillus bacteria. मिल्क का जब पेस्टराइजेशन होता है, पेस्टराइजेशन होने के बाद मिल्क को क्या बोलते हो, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के साथ क्या है, फर्मेंटेड किया जाता है. सो ड्यूरिंग फर्मेंटेशन लैक्टोज शुगर ऑफ मिल्क इज कन्वर्टेड इनटू द लैक्टिक एसिड. सो एट द टाइम ऑफ फर्मेंटेशन द लैक्टोज शुगर दैट इज प्रेजेंट इन द मिल्क इज कन्वर्ट इनटू द लैक्टिक एसिड. देन नाउ सी द लैक्टिक एसिड is converted into the milk proteins are coagulated with the help of lactic acid. So during the fermentation process, lactose sugar of milk is converted into the lactic acid and milk proteins are coagulated with the help of lactic acid. So milk ke proteins isko kya hota hai, coagulated kiya jata hai with the help of lactic acid. Due to the lactic acid, the protein that is present in the milk is coagulated. So compound with the taste and flavor are also formed during the process. For example, diacetyl has the flavor of butter. Now see, so compounds with the taste and the flavor are also formed during the process. So during this process, flavor and the taste also is produced. Listen, तो इस तरह से क्या है, तो cheese, yogurt और creams को क्या है, produce किया जाता है. Listen, now see. With the help of the fermentation process, cheese, yogurt and creams are produced. इस तरह से क्या बोलते हो, चीज अपना जो क्रीम है उसको क्या है, प्रोड्यूस किया जाता है और उसको क्या है, प्रोड्यूस किया जाता है. नेक्स्ट नाउ सी, ओके, सो होमवर्क फॉर यू, आपके लिए सब होमवर्क रहेगा. आज का जो अपना होमवर्क है, व्हाट आर द कैरेक्टर्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म. What are the characters of a microorganism? Next, number two, types of microorganisms. Number third, define applied and industrial microbiology. Next one, what are the features of applied and industrial microbiology? Applied and industrial microbiology. Next question, Adam. Explain the basic process of Explain the basic process for production of yogurt, cheese, and cream. Explain the basic process for production of yogurt, cheese, and the cream. So, today's topic will be continued on next session.